नमस्कार दोस्तों। अब मैं आपको जो पॉइंट बताने वाला हूँ वो हिकअप्स यानी हिचकी और वॉमिटिंग के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये पॉइंट यहाँ पे आया हुआ है। ये जो कलाई की मध्य रेखा क्रीज है उससे करीबन 3 उंगली के बाद में ये मध्य भाग जो है ये पेरिकार्डियम 6 पॉइंट कहा जाता है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है हिचकी के लिए या वॉमिटिंग के लिए। खास करके जिनको ट्रैवलिंग सिकनेस होता है, कोई व्हीकल में जाते हैं, खास करके बस में या 4 व्हीलर में जाते हैं तो उनको वॉमिटिंग होती है, तो ये ट्रैवलिंग सिकनेस के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बिंदु है, यानी वॉमिटिंग के लिए। और अन्यथा भी किसी भी वजह से वॉमिटिंग होती हो तो वॉमिटिंग रुकाने के लिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण बिंदु है। उसके अलावा कई बार जब हिचकी बहुत ज़्यादा आती है और परेशान करती है तभी ये पॉइंट काफ़ी काम में आता है। मेरे एक पेशेंट थे जिनको हॉस्पिटल में एडमिट किया था और कई दिनों तक दवाई गोली चली थी, तो वो दवाई गोलियों की वजह से उनको तीव्र मात्रा में एसिडिटी हो गई थी और करीबन 1 महीने तक उनको हिचकियाँ रुकने का नाम नहीं ले रही थी। वो ना तो बराबर से बैठ सकते थे, ना सो सकते थे, ना ठीक से खाना खा सकते थे। कई दवाइयाँ ली लेकिन उनकी हिचकियाँ बंद नहीं हो रही थी। तभी वो मेरे पास आए तो उनको यहाँ पे एक्यूपंक्चर भी किया और उनको ये पॉइंट बता दिया कि ये पॉइंट आप घर में दिन में 2 से 3 बार देते रहो, और करीबन एक ही दिन में उनकी हिचकी रुक गई। तो ये हिचकी रुकाने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बिंदु है हिचकी और वॉमिटिंग के लिए पेरिकार्डियम 6 करीबन 3 उंगली पर यहाँ पे। धन्यवाद।